أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جی، حسب ترتیب سورہ بقرہ آیت نمبر 17 قواعد تجوید پہ ذرا بات کر لیں. پہلا جز مثلہم، یہ ہماری اکثر پرابلم آتی ہے کہ سا جو کلمہ ہے اردو میں جب ہم پڑھتے ہیں تو سا اور سین میں فرق نہیں رکھتے، تو وہی امپلیمنٹیشن ہماری عربک میں ہو جاتی ہے. تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ سین کو سا سے علیحدہ کرنے کے لیے، سا کے لیے نوک لسان جو ہے یہ اوپر والے دانتوں کو آ کے ایسے ٹچ کرے گی. سا س زال ز، یہ حروف لثویہ ہیں. اور جبکہ سین جو ہے وہ حروف صفیریہ میں سے ہے، وہ ہوگا ز سین صاد. تو اس کے لیے زبان جو ہے وہ اندر رہے گی. یعنی یہ اگر دو دانت ہیں آپس میں ملے ہیں تو زبان پیچھے سے آگے یہاں ٹچ کرے گی ز سین صاد کے لیے، لیکن سا کے لیے منہ کھول جائے گا اور زبان ایسے آگے اس جگہ پہ ٹچ کرے گی اوپر والے دانتوں کو، سینٹر والے حصے. تو یہ ہوگا میم پتلے حروف میں ہے. میم، میم کا مخرج ہے ہونٹوں کے خشک حصے جب آپس میں ملتے ہیں تو میم ادا ہوتا ہے، اور جب تر حصے ملتے ہیں تو با ادا ہوتا ہے. تو یہ ہوگا مثلہم، لام کے اوپر پیش ہے تو شفتین بالکل گول ہو جائیں گے دونوں ہونٹ ہمارے جو ہے نا. مثلہم لو ہم، آ کے اوپر بھی پیش ہے. مثلہم کمثل الذی، زا کا پھر مخرج وہی ف زال ز زال. تو زال کے لیے نوک لسان جو ہے وہ اوپر والے دو دانتوں کے ساتھ آ کے ٹچ کرے گی تو پھر فوراً واپس چلی جائے گی. دیکھیں نا، زس زس، زا کو ادا کیا فوراً پیچھے آگے سین ہے تو سین کے لیے زبان پیچھے چلی گئی، دونوں دانت آپس میں مل گئے. زس تو قید، قاف کے لیے پھر مخرج وہی ہے لوتڑا جو ہے کوا جسے کہتے ہیں، وہ بالمقابل تالو کے ساتھ لگے. تو دال پتلا ہے. نرو، جب بھی دو زبر والی تنوین کے اوپر آپ نے رکنا ہے، سانس کی وجہ سے سانس ختم ہو گئی ہے تو اس کو الف مدہ بنا کے پڑھیں گے، اس کو ایسے نہیں روک سکتے. استوقد نارن، نہیں یہ غلط ہوگا، اس پہ رکنا ہے تو پڑھیں گے مثلہم کمثل الذی استوقد نارا فلما، میم مشدد ہے غنہ کریں گے. فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، یہاں پہ کیا ہے؟ ما حوله ذهب الله، حو اور ذہ، ذہ ذہ کے لیے میں منہ زیادہ نہیں کھول رہا، اس کے لیے کیا کیا؟ ما حوله، یہ جو آواز آ رہی ہے نا تو یہ آنی چاہیے. ذهب الله بنورهم وتركهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون، باقی اوپر کلکلا کریں گے، پتلا کلکلا ہوگا. يبصرون، یہ ہیں چھوٹے جے اپنے تجوید کے اس کے قاعدے ہیں، چھوٹی سی آیت ہے. تو یہاں پہ تنوین کے بعد حرف لام آیا ہے تو اس کو کیا ہے، اس نون کا اصل میں کیا ہے؟ فی ظلمات لا. تو اس ادغام کا مطلب ہے تنوین کے بعد حرف لام آ جائے تو اس جو نون تنوین ہے اس کا مکمل طور پہ لام میں ادغام ہو جائے گا، نون پڑھنے میں باقی نہیں رہے گی. یہ ہوگا ظلمات لا یبصرون، لام پتلا ہوگا. تل لا یبصرون، قواعد صرف
पे बात करते हैं। मसलू हूं, ये इस्म है और ये भी इस्म, ये हालत रफी में है। तो एक इस्म की दूसरे इस्म के साथ जब इजाफत होती है तो उसको मुरक्कबे इजाफी कहते हैं। ये क्या है जी? क मसली, वही मसल है। यहां पे मसल जो है वो मरफू है, इसके आखिरी हरफ के ऊपर पेश आई है, यहां पे इसके नीचे कसरा आई है। ठीक है जी, वो हम नहव में जाके बहस करेंगे कि क्यों आई है। तो ये क मसली जो है, काफ क्या है? हरफे जर है, हरफे जर, और ये इसम है, और ये क्या बनेगा? मजरूर। जर जमा मजरूर मुरक्कबे जारी। अल्लज़ी क्या है जी? इसम है, इसमें मौसूला। सीगा कौन सा है? वाहिद का है, तस्निया का है, जमा का है? वाहिद का। इसका तस्निया कौन सा है? और मोनस के लिए क्या होगा जी? अल्लाती या अल्लाई, दोनों ठीक हैं जी। इस्तौकदा, ये लफ्ज है, इसका रूट वर्ड है वाओ काफ दाल। तो अपनी शक्ल के एतबार से अगर रूट वर्ड वाओ काफ दाल है तो ये आखिरी तीन अरफ हैं, और पहले इसके क्या लगा हुआ है? अलिफ सीन ता। तो फौरन हम ये सलासी मुजर्रद तो रहा नहीं, इसके साथ कोई दो तीन कलमात का इजाफा हुआ हो तो कौन सा बाब है ये? बाब इस्तिफाल। ये बाब है इस्तिफाल। ये कलमा जो है इस्तिगफार पढ़ा जाएगा, इस्तिगफार। अक्सर गलती से इस्तगफार कह देते हैं, ठीक है ना? सैयदुल इस्तगफार, हालांकि असल कलमा है सैयदुल इस्तिगफार। तो ये इसका वजन जो है, बाब का नाम है सैयदु, ताल जो है वो मरफू है। ये भी दो अल अस्मा का मुरक्कब है, मुरक्कब इजाफी है। तो हर हालत, हर कलमा अपनी असली हालत हालत रफी में होता है। मसालू हूं, इसी तरह सैयदुल इस्तिगफार, ये बाब का नाम है इस्तिफाल, तो वो होगा इस्तिगफार। तो इस्तिफाल बाब का जो वजन है वो फेल माजी का क्या है जी? इस तफ आला, ऐसे ही है, इस तफ आला, ऐसे ही है जी। तो इसी वजन पे हम वाओ फा आइन लाम की जगह पे वाओ काफ दाल को रख लेते हैं, तो ये क्या बनेगा कलमा? इस ताओ, वाओ साकन हो गई नहीं जी, कादा। तो जो ऐसे कलिमात जो इल्लत वाले हैं और उनका अगर फा कलमा इल्लत हो तो वो बहुत कम तालील आती है उसमें। फिल्म तालील मतलब है, जैसे वाजदा याजिदु, वालदा यालिदु हो गया है, तो इसमें वो इसकी जो है ना हरकत, चूंकि इसके ऊपर हरकत आई ही नहीं है तो इसके हरकत का बोझ जो है ना वो निकालने की जरूरत नहीं है। बोला ना, सकील हो जाते हैं, इनके ऊपर तखफीफ करनी पड़ती है, मुताबकत का कायदा लाना पड़ता है, ठीक है? तो ये इस्तौकदा कलमा अपनी असली हालत में ये ठीक है। उन्होंने आग जलानी चाही, उन्होंने इरादा किया, उन्होंने चाहा, उनकी चाहत थी कि ईंधन को जलाया जाए और रोशन किया जाए। जी सवाल है कोई? अपने सवाल आपका ये होगा कि ता हरफे मफतू के बाद वाव को अलिफ से क्यों नहीं बदला? नहीं, ये इसलिए नहीं बदला कि ये ऑलरेडी साकन है, साकन हो, जब ये मुतहर्रक हूं वाव और या तो इनके ऊपर सकील यानी बोझ होता है, इस बोझ को वो बर्दाश्त नहीं करते, तो ये बोझ अभी बर्दाश्त कर रहा है। और दूसरी ये है कि ये कलमा फा कलमा की जगह पे आया है जो मिसाल है, शुरू में है ये वाव, इसलिए ये नहीं। इस तौकदा, तो यहां पे क्या है जी? ये फेल माजी है, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, ऐसे ही है फेल माजी, बाब है इस्तिफाल।
अभी ये बताएं इसमें फाइल कौन है? शाबाश, इसमें होवा छुपा हुआ है, ये फाइल है। सॉरी, ये आगे डिस्कस करते हैं, फिलहाल हम सर्फ में अल्फाज पे बहस करते हैं। तो नारा नारन इसम है, तनवीन की वजह से इसके ऊपर बहस की जरूरत नहीं है। फा हर्फ अत्फ है, अत्फ जमा ताकीब, भाई ताकीब का मतलब है अकब में आना, फौरन किसी काम का करना। जैसे मैंने आपको एक मिसाल दी हुई है, वाओ फा और सुम्मा, अगर आपको याद हो तो इनका, ये तीनों हर्फ अत्फ है। तो ये फा जो है किसी काम के फौरन बाद करने के लिए आता है। फलम्मा, जब उन्होंने आग जलाई, फलम्मा और जब, ये लम्मा क्या है? हर्फ शर्त है, हर्फ शर्त है, और ये गैर जाजिम है। गैर जाजिम का मतलब क्या है कि ये जजम नहीं दे रही, जजम तो ये देगी फेल मुजारे को, जब इसके बाद आई फेल माजी रहा है तो इसने जजम कैसे देनी है। जैसे कोई भी कलमा जब फेल मुजारे से पहले लम लम्मा लामे अमर लाए नहीं इन शर्तिया मन मा आईना मा, ये सारों में से कोई भी आ जाए तो वो जजम देता है। जैसे लम यलिद, यलिदू था, लम यलिद हो गया, तो इसलिए इसने, ये चूंकि फेल माजी है इसने इसके ऊपर अमल नहीं किया। तो अदाअत पे आ जाते हैं, ये क्या है? ये दौ उन रोशनी के माने में आता है, दौद हमजा वाओ हमजा, दौद वाओ और हमजा, ये इसका कलमा है। और ये अजवफ है, अजवफ वावी है, ये चूंकि आइन कलमा इसमें वाओ आ रही है, तो इसको अगर आप बाब इफ़ाल पे ले जाएं, क्योंकि शक्ल के एतबार से पहला कलमा हमजा फतह के साथ आ रहा है, तो हमजा जो है वो असल कलमे का हिस्सा भी नहीं है, तो हम क्या कहेंगे? ये बाब इफ़ाल से है, इफ़ाल, तो हम कहेंगे ये अफ़आला युफ़ईलू के वजन पे है। तो अफ़आला के वजन पे दौद वाओ हमजा को डालें तो ये क्या बनेगा? अद व आ, चलो ऐसे लिख लेते, एक ही बात है। अच्छा जी, तो ये क्या हुआ यहां पे? यहां पे वो काम होगा कि जब लाम कलमा आइन कलमा हर्फे इल्लत मुतहर्रक आ गया है, तो जो वाओ और या हरूफे इल्लत हो और मुतहर्रक हो उसके ऊपर वो अपना बोझ बर्दाश्त नहीं करती। अगर उसका माकबल साकन हो तो उसकी हरकत माकबल को दे दी जाती है, ये कायदा है। तो इस तरह ये हरकत, जब हम इसको ऐसे लिख लेते हैं, इसको देंगे तो क्या होगा? ये वाव वाली जो फतह थी दौद को हमने दे दी, तो दौद का जो फतह है वो चाह रहा है कि इसके बाद वाव नहीं होनी चाहिए। मुताबकत का जो रूल है वो क्या है? मुताबकत के रूल के मुताबिक अलिफ मफतू हर्फ के बाद अलिफ, मकसूर के बाद या और मफतू के बाद पेश होनी चाहिए। तो इस ये कहते हैं कोऑर्डिनेशन रूल, ये मुताबकत का रूल है, ठीक है। वो था सकालत से तखफीफ का रूल, सकील कहते हैं भारी को, खफीफ कहते हैं हल्के को। तो इसके ऊपर जो बोझ आ गया था अलील होने की वजह से, जो भी कलमात सही हैं तंदरुस्त हरूफ हैं उनके ऊपर जबर आए, जेर आए, पेश आए, कोई मसला नहीं है। आप मेरे साथ, जब जबर जेर पेश आए तो कोई मसला, जब अलील हरूफ वाओ और या खास तौर पे जब आते हैं इनके ऊपर जब हरकत आ जाए तो ये अपना वो लोड जो है ना वो बर्दाश्त नहीं करते, तो वो कहते हैं हमसे लोड हटाया जाए। लोड हटाने का मकसद है कि उसका माकबल साकन था तो हमने वाओ का फतहा जो है वो लेके दौद को दे दिया तो ये दौद आ गया। अभी ये होने के बाद क्या हुआ? मुताबकत नहीं रही, इस फतहा की वजह से हम इस वाओ को किस में बदलेंगे? ये बन गया अदा,
ये अब गिरदान करें इसकी, अफ़अला अफ़अला अफ़अलू, अदा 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 ऊ अदात, वाहिद मोनस गायब का सीगा। तो ये कलमा है हमारा अदात, ये कलमा बना हमारा वाहिद मोनस गायब का सीगा, जिसमें क्या छुपा हुआ है, यहां ओवा छुपा हुआ है और इसमें क्या छुपी हुई है, हिया। वो उस एक मोनस ने रोशन कर दिया मा, जो कुछ भी मा मौसूला है, इसम है ये हाउल, इसको कहते हैं इसमें जर्फ मकान, और ये अपनी हालत नस्बी में है मा हाउला। ये उर्दू का लफ्ज माहौल भी अरबी से लिया गया है, उर्दू का जो लफ्ज है माहौल गिर्दोनवा वो भी इन दो लफ्जों का मुरक्कब ही है, जो कुछ भी इर्द गिर्द है माहौल। तो ये है मा हौला, जो उनके गिर्दोनवा में मौजूद है, हु किस गिर्द के गिर्दोनवा, उसके उस एक मुजक्कर के, उस एक मुजक्कर के। आगे क्या है जी, ये हाउला और हु जमीर है, ठीक है जी, इसम जमा इसम ये मुरक्कब इजाफी बनेगा। आगे है जहाबा, फेल माजी है, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, इसका माना है वो चला गया, वो गया, ठीक है जी। आगे क्या है, ज़हबल्लाहु, यहां तक इसका माना है अल्लाह चला गया, अल्लाह गया, जैसे ज़हबा खालिदुन, खालिद गया। जब इस ज़हबा का सिला बा के साथ आए तो इसका माना होता है ले जाना, पहले माना था इसने इसमें तादिया पैदा कर दिया। इस बा की खसूसियत यह है कि जब ये फेल माजी फेल लाजम के बाद आता है तो उसको मुतअद्दी बनाता है। तो ये ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह उनके नूर को ले गया, उनको अंधा कर दिया, उनके देखने की ताकत को सलब कर लिया। इस बा ने इसका माना जो है वो तब्दील किया, ठीक है। अल्लाह इस्म है, बिनूरी मुरक्कब कौन सा, जारी, बा हरफे जर नूर है, और नूरी हिम जो है ये भी मुरक्कब इजाफी है, वाओ हरफे अत्फ है। ताराका ये क्या है जी लफ्ज, ये भी दो हरूफ का मजमुआ है, ताराका क्या है जी, फेल माजी, कोई इसमें डिटेल की जरूरत नहीं है, तीनों हरूफे सही हैं। ताराका उस एक मुजक्कर ने तर्क कर दिया, छोड़ दिया। हम कौन सी जमीर है, ये जमीर है मनसूब मुत्तसिल, ठीक है जी। फी हरफे जर है, जुलुमातिन, जुलमतुन वाहिद है इसका इसम है तनवीन की वजह से, अंधेरा, ठीक है जी, ये मरकबे जारी बना, इसम है ये। ला हरफे नफी नहीं है, युब सिरून ये क्या है जी लफज, इसमें रूट वर्ड है बा सौद रौ, बासौरा बसीरत देखने की ताकत। तो ये लफज हमें क्या नजर आ रहा है, बासारा या बसूरू या बसीरू, जोन से बाब से भी आता है, ठीक है। लेकिन ये जो हमें नजर आ रहा है ये या के ऊपर पेश होने की वजह से हम डाउट फुल हैं, ये सलासी मुजरद नहीं है, क्योंकि सलासी मुजरद के सारे अबवाब में या इलामते मुजारे क्या होती है, मफ्तू। तो यहां पे ये मजमूम है, तो बताएं ये कौन से बाब से है, सलासी मजीद फी के कौन से बाब से होगा ये,
باب افعال سے ہوگا، ٹھیک ہے. افعال یفعلو کے وزن پہ، یہاں پہ لکھا ہوا کہیں میں نے، یہ افعال یفعلو کے وزن پہ یہ بنے گا ابصر، یبصر. تو یبصر، یبصران، یبصرون، وہ سب مذکر دیکھتے ہیں، یعنی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے نا، وہ سب دیکھتے ہیں. لا یبصرون، وہ سب نہیں دیکھتے ہیں، نہیں دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ہے ہماری جو پہلا سیشن. دوسرا سیشن علم صرف، جس کے اوپر ہم نے الفاظ کلمات بنانے کا طریقہ کار جو ہے نا اس کے اوپر بحث کر لی ہے. آگے چلتے ہیں. جی باسرہ کا بوسیرہ، اچھا وہ بھی میں بتا دوں، باسرہ یب سرو ہے نا، باسرہ کا ہوگا بوسیرہ. ایک ڈاؤٹ کلیئر کر دوں، اچھا باسرہ اگر یب سرو ہے تو یب سرو کا اگر مجھول بنائیں گے تو وہ ہوگا یوب سرو، کیونکہ فعل مضارع مجھول میں عین کلمہ ہمیشہ مفتو ہوتا ہے. تو بے شک علامت مضارع یا تو مضموم ہو جائے گی فعل مضارع مجھول ثلاثی مجرد میں. میرے ساتھ ہیں آپ؟ ثلاثی مجرد کے جو چھ ابواب ہیں اس میں جو یوب سرو، اگر باسارا یب سرو تھا تو یب سرو کا مجھول کیا ہوگا؟ یوب سرو. تو یہ سواد کے اوپر زبر آ جائے گی، ہمارا کلمہ ہمیں پھر بھی نہیں ملا، اس لیے ہمیں ثلاثی مزید فی میں جانا پڑا. جی آگے چلتے ہیں علم نحو کی طرف. کلمات بنے ہیں ابھی، کلمات جملہ بنا ہے ابھی. جملہ کیا بنا ہے جی؟ مثلہم، یہ مبتدا ہے. ٹھیک ہے جی، مبتدا ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ مرفوع ہوتا ہے، مجرور ہوتا ہے، منصوب، مرفوع. تو یہ مرفوع ہے، مرفوع کی علامت کیا ہے جی؟ ضمہ، ما سألو. تو یہ مبتدا ہے، مبتدا کے ساتھ ہم ضمیر آئی ہے، تو یہ پورا ایک مرکب اضافی ہے جو حالت رفی میں ہے مبتدا ہونے کی وجہ سے. ما سألو ہم، آگے اس کی خبر ہے. کمثل الذی، کمثل الذی جو ہے یہ پوری اس کی خبر ہے. ما یہ موصولہ، موصولہ کا آگے یہ صلہ ہے. ان کی مثال اگر یہ کہہ کے رک جائیں تو آگے پھر طلب پیدا ہوتی ہے، خبر بتائیں جی ان کی مثال کے بارے میں کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کمثل الذی، اس کی طرح ہے. کاف حرف تشبیہ، حرف جارہ بھی ہے، ٹھیک ہے جی، جر ہونے کے ساتھ ساتھ تشبیہ. جی کاف کی وجہ سے، یعنی وہی جارہ ہے لیکن حرف تشبیہ کے طور پہ استعمال ہوا ہے. تو ان لوگوں کی مثال ایسی ہے، اس جس کے کس کے مانند ہے؟ ان کی مثال اس کے مانند ہے جو، یہ جو ہے، ٹھیک ہے جی. اس کا صلہ آگے جا رہا ہے، وہ کیا ہے؟ موصولہ کا صلہ کیا ہوگا؟ استوقد نارا، الذی واحد، وہی واحد یہاں پہ یہ ہوا کی شکل میں چھپا ہوا ہے، وہ فائل ہے. الذی، جو کیا کرتا ہے؟ آگ جلاتا ہے، جو طلب کرتا ہے، جو چاہتا ہے کہ آگ کو جلایا جائے، اس کو ایندھن لگا کے اس کو بھڑکایا جائے. تو یہ ہوا ہے. الذی ہوا مفعول کیا ہے جی؟ نار، یہ مفعول ہے، اور اس میں یہ ہوا فاعل ہے. فعل کیا ہے؟ وقد، استوقد کی شکل میں آ گیا باب استفعال سے. تو یہ فعل اور فاعل کے ساتھ جو اس کے اندر چھپا ہوا ہے مفعول کے ساتھ ایک جملہ مکمل ہو گیا، جو کس کا صلہ ہے؟ الذی.
अल्लाह जी के माने हैं जो, तो जो कहने के बाद तलब पैदा होती है ना कि जो की डिटेल दें जी, क्या है वो जो, तो ये है वो जो की डिटेल, जो एक ऐसा शख्स है जो आग को जिसने रोशन कर दिया, जला दिया। फलम्मा फा फौरन ही उसके बाद, जब उसने आग जला दी तो फौरन उसके बाद क्या हुआ, जब उस आग ने, ये इसमें क्या छुपा हुआ है जी, फाइल है या इसमें हुआ नहीं छुपा हुआ, ये कौन सा सीगा है, मोनस गायब का, वाहिद मोनस गायब का सीगा है, इसमें हैया छुपी हुई है। तो जो भी इलामत जमीर छुपी हुई होती है, जो इलामत जमीर होती है वो हमेशा फाइल बनती है मरफू होके, तो ये फाइल है। ये फाइल क्या कर रही है, अदात रोशनी दे रही है, वो रोशनी देने वाली हैया जमीर किसकी तरफ लौट रही है, आग की तरफ, आग अरबी जबान में मोनस है, तो वो इस उस एक मोनस ने जब रोशन कर दिया, किसको रोशन किया, मां मौसूला जो भी, फिर अल्लाह जी की तरह ये मां आ गया, जो उसने उसको रोशन कर दिया जो, तो जो क्या है, हाउलाहू उसके गिर्दोनवा, ठीक है जी, मां हाउला हु। आगे क्या हुआ इसका, जहाबा फेल माजी, दूसरा कलमा फिक्रा शुरू हो गया है, अल्लाह इसम फाइल, जहाबा के अंदर जो फाइल छुपा हुआ था होवा, वो अल्लाह की शक्ल में सामने आया, तो अल्लाह फाइल है, जहाबा फेल है, इस बा की वजह से इसका माना हो गया, इसने तादिया पैदा कर दिया, इसको कहते हैं बाय तादिया। तो अल्लाह ले गया बी नूर हिम उसकी रोशनी, नूर, इस पे डिटेल की जरूरत नहीं है, ये मुरक्कब इजाफी है, उनकी बिनाई, उनकी रोशनी, उनकी आंखों का नूर कौन ले गया, अल्लाह, तो फाइल कौन है, अल्लाह, अल्लाह ने फेल क्या किया, जहाबा बी, वो ले गया नूर हिम उनकी आंखों की बिनाई, तो ये है, ये मुतअल्लिक के फेल होगा, मुतअल्लिक के फेल बन के मफूल बनेगा कि अल्लाह ताला ले गया उनकी बिनाई, ये जो बिनूर हिम है वो किसके मुतअल्लिक है, जहाबा के मुतअल्लिक है। और क्या किया जी, एक तो जहाबल्लाहु बिनूर हिम हुआ, और क्या अत्फ क्या है इसके बाद, दूसरी बात क्या हुई, तारा का हुम, तारा का उस एक मुजक्कर ने छोड़ दिया, इसमें होवा छुपा हुआ है, फेल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, तो ये फाइल है, ऐसे ही है जी। हुम क्या है, मंसूब है, मंसूब होके ये क्या बनेगी, मफूल, उस एक मुजक्कर ने छोड़ दिया, किसको छोड़ दिया, हुम को, उन सब को, ठीक है जी, जो भी उनके गिर्दोनवा में थे, कहां छोड़ दिया, लाइट ऑफ हो गई तो फी जुलुमातिन, ये भी मुतअल्लिक बना तारा का, शाबाश, तो फी जुलुमातिन क्या हुआ, उनको अंधेरे में छोड़ दिया उन सब को, तो फिर क्या बना उसका, लायुब सिरून, सबब क्या बना उसका, कि वो ना अंधेरे में छोड़ जाने की वजह से ला युब सिरून, वो फेल मुजारे है, अब सारा युब सिरू जमा मुजक्कर गायब का सीगा है, इसमें फाइल क्या है, ये वाओ, ये जो वाओ है ये इलामत जमीर है, और ये फाइल है, फेल कौन सा है, बसरा, ला नफी है, तो हम इसको कहेंगे फेल मुजारे मनफी, इसको नहीं बनाए, लायुब से, अगर नून हजफ हो जाएगी तो ये लायुब से रू रह जाएगा, कि इसका माना हो जाएगा चाहिए कि वो ना देखे, ना देखे, हुक्म है उसमें, यानी ना करने की ख्वाहिश की जाती है जब कोई गायब का सीधा हो,
अगर हाजर का सीगा हो ला तुबसिरू, तुम ना देखो, हुक्म हो जाएगा। तो ये है इसके बारे में इल्मे नहव की डिटेल। माशाल्लाह क्लियर हो गई है, अगर कोई है सवाल तो आप कर लें प्लीज। ठीक है जी।